आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर सबा हाशमी है। आई एम अ पल्मोनोलॉजिस्ट एंड अ प्रैक्टिसिंग स्लीप फिजिशियन। हमारी क्लिनिक यहाँ शहबाज कमर्शियल पे सेहत यू पाकिस्तान फेज़ 6 DHA में है। आज हमारा टॉपिक जो डिस्कशन का है वो है स्लीप एपनिया। स्लीप एपनिया एक बहुत कॉमन बीमारी है। दुनिया भर में तकरीबन 10 से 15% लोग स्लीप एपनिया के शिकार हैं, लेकिन लोग स्लीप एपनिया को इतना इम्पोर्टेंट नहीं समझते और उनका ख़्याल है कि ये एक बहुत कॉमन और ये बहुत नॉर्मल सी चीज़ है कि अगर हम थके हुए होंगे तो खर्राटे लेंगे, या हमारे वालिदैन भी लेते थे, तो वो इस चीज़ को एज अ बीमारी नहीं ट्रीट करते, जबकि ऐसा नहीं है। स्लीप एपनिया एक ऐसी बीमारी है जिसमें डिफरेंट वजूहात की वजह से ऑक्सीजन आपके लंग्स में प्रॉपर तरीके से नहीं पहुंचती। अब ऑक्सीजन ना पहुंचने की वजूहात बहुत सारी हैं, सच एज़ मोटापा, ओबेसिटी। उसके अलावा हेरिडिटरी आल्सो प्लेज अ रोल, और कोई भी ऐसी चीज़ जिसकी वजह से नाक के थ्रू आप ऑक्सीजन प्रॉपर फेफड़ों में ना ले सकें। स्लीप एपनिया होने की कई वजूहात हैं। ओबेसिटी, मोटापा प्लेज अ रोल, उसके अलावा हेरिडिटरी, और कोई भी ऐसी चीज़ें जो कि नाक के थ्रू आप ऑक्सीजन प्रॉपर तरीके से ना ले सकें, जो कि जैसे कि हम पॉलिप्स नाक में होना, टॉन्सिल्स बड़े हैं, नाक की हड्डी बड़ी है जिसे हम डिविएटेड नेज़ल सेप्टम कहते हैं, और उसके अलावा मुख्तलिफ़ वजूहात हैं। जब ऑक्सीजन पूरी मक़दार में लंग्स में नहीं पहुंचती तो आप सांस लेना बंद कर देते हैं और एक अलर्ट मैकेनिज़्म ब्रेन की तरफ से आपके पे आता है और आप फ़ौरन जाग जाते हैं। तो ये जो सोने और जागने का अमल पूरी रात आपके साथ होता रहता है, और जब आप सुबह उठते हैं तो थकन महसूस करते हैं, नींद आ रही होती है, ये दिल चाह रहा होता है कि थोड़ा सा और सो जाएं। डे टू डे प्रोडक्टिविटी आपकी बहुत इफ़ेक्ट करती है इससे, और मेमोरी कंसंट्रेशन पे इफ़ेक्ट होता है। ये तो मैं आपको डे टू डे चीज़ों के बारे में बता रही हूँ जो स्लीप एपनिया की वजह से हो सकती हैं। इसके लॉन्ग टर्म इश्यूज़ भी बहुत सारे हैं, और क्रॉनिक डिजीज़ेज़ भी स्लीप एपनिया की वजह से हो सकती हैं, सच एज़ हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, chronic heart diseases, anxiety and depression, and the list goes on and on and on. अगर आपको या आपके किसी जानने वालों को खर्राटे का प्रॉब्लम है या स्लीप एपनिया का शिकार हैं, तो आप अपना स्लीप टेस्ट करवाइए, और स्लीप टेस्ट से आपको बहुत मालूमात पता चल जाएंगी कि भाई आपका स्लीप एपनिया किस कैटेगरी का है, कि वो माइल्ड है, मॉडरेट है या सीवियर है, और उसके बिना पे फिर हम आपका ट्रीटमेंट भी स्टार्ट कर सकते हैं। ट्रीटमेंट अब स्लीप एपनिया के क्या हैं, डिपेंडिंग अपॉन के माइल्ड है या मॉडरेट है या सीवियर है, किस कैटेगरी का है, हम उसके बेसिस पे स्लीप एपनिया का ट्रीटमेंट करते हैं। गोल्ड स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट जो स्लीप एपनिया का है वो CPAP मशीन है। एक छोटी सी मशीन आपको लगा के सोनी होती है, और वो हवा को एक सर्टेन प्रेशर से आपकी जिस्म में फेंकती है। वो ऑक्सीजन नहीं होती, वो आपकी नॉर्मल एटमॉस्फेरिक एयर होती है जो एक सर्टेन प्रेशर से आपके नोज़ और थ्रोट में जाती है। तो वो जो नोज़ और थ्रोट जो कि कोलैप्स हुए हुए हैं और जो कि बंद हुए हुए हैं, वो उसे खोल देती है, और उस खोलने की वजह से आपका एक अनइंटरप्टेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन आपके लंग्स में जाती है। तो गोल्ड स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट ऑफ स्लीप एपनिया इज़ द CPAP थेरेपी। इसके अलावा कुछ लोग बेनिफिट करते हैं फ्रॉम मैंडिबुलर एडवांसमेंट डिवाइस, और जिसको हम
جس کو ہم میڈ بھی کہتے ہیں، اور کچھ لوگوں کا ایک نئی ٹریٹمنٹ آئی ہے جس کو ہم ایکسائٹ او ایس اے کہتے ہیں، وہ بھی ٹریٹمنٹ آپ کو دی جا سکتی ہے ڈپینڈنگ اپون کہ آپ کا سلیپ ایپنیا کتنا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگوں کو جو کہ روٹ کازز ہیں، جیسے میں نے آپ کو شروع میں بتائیں کہ کچھ کازز ہیں سچ ایز پالپس ہیں، ٹونسلز ہیں، جو ہیں ان کا علاج اگر کر لیا جائے، ڈیوینیٹڈ نیزل سیپٹم ہے، اگر ان کا علاج کر لیا جائے تو بھی آپ کو سلیپ ایپنیا سے بہت فائدہ ہو سکتا ہے، کیونکہ روٹ کاز آپ نے اس چیز کا ہٹا لیا ہوگا۔ امید ہے کہ آپ لوگوں نے اس کانورزیشن سے کچھ سیکھا ہوگا، اور آپ جلد از جلد اگر آپ سلیپ ایپنیا کے شکار ہیں تو اپنے آپ کو صحت یو پاکستان لے کے آئیں گے، یا اولا ڈاک کے تھرو آپ اپنا اپوائنٹمنٹ بک کریں گے، اینڈ یو ول surely benefit from this disease. Thank you so much and thank you for tuning in. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے۔ آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے۔